दोस्तों मैं हूं प्रसन्न। आप देख रही है रिपेयरिंग नॉलेज मेरे यूट्यूब चैनल। आप देखिए न्यू वीडियो, सुनिए क्या फॉल्ट है। देखिए इस आवाज़ के जो फॉल्ट है, इस आवाज़ फॉल्ट को हम कैसे समाधान करेंगे, पूरी विवरणी आप इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको देंगे। आप एंड तक मेरे वीडियो देखिए और कुछ रिपेयरिंग नॉलेज जानिए। दोस्तों देखिए जो कि पावर सप्लाई आउटपुट में वोल्टेज देखिए मैं मापूंगे। देखिए हॉरिजॉन्टल आउटपुट सेक्शन में देखिए वोल्टेज ड्रॉप है, जो फ्लक्चुएट हो रहा है। देखिए अप डाउन हो रहा है। फिर हम देखिए आउटपुट सेक्शन का 110 वोल्ट को देखिए हम निकाल दिया। देखिए 113 वोल्ट आ रही है। फिर देखिए अदर साइड जो कि EST सेक्शन से हम चेक करेंगे। देखिए कोई वोल्टेज शो नहीं कर रहा है। देखिए हम ओपन कर दिया जो कि पावर सप्लाई आउटपुट में। देखिए इनपुट में देखिए ओके हो गया, 113 वोल्ट आ रही है। आउटपुट में देखिए वोल्टेज नहीं है, ओपन कर दिया। दोस्तों देखिए 11 वोल्ट साउंड सेक्शन ओके है। फिर देखिए 12 वोल्ट जो रेगुलेटर के लिए देखिए वो भी ओके है। देखिए बराबर वोल्ट आ गया। दोस्तों देखिए पावर सप्लाई इनपुट में देखिए वोल्टेज है। देखिए आउटपुट में नहीं है वोल्टेज। देखिए हम कनेक्शन करके देखेंगे। देखिए फिर देखिए जंपर को देखिए आवाज़ क्या आ रही है। देखिए सही आवाज़ आ रही है। देखिए जो साउंड आ रहा है EST में। देखिए फिर देखिए निकल लिया, आवाज़ बंद हो गया। देखिए जो कि EST आउटपुट सेक्शन ड्रॉप है, उसको चेक करेंगे। दोस्तों देखिए हॉरिजॉन्टल आउटपुट व्यू को ट्रांजिस्टर को हम देखिए निकल दिया। देखिए निकलने के बाद देखिए मैं मापूंगी। देखिए मैं माप रहा हूँ। देखिए कंटिन्यूटी को कैसे माप रहा हूँ। देखिए शो कर रहा है। देखिए दोस्तों कोई कंटिन्यूटी नहीं है, व्यू ओके है। इसका मतलब है जो व्यू ओके है, जो कि हॉरिजॉन्टल आउटपुट व्यू ओके है। दोस्तों हॉरिजॉन्टल आउटपुट व्यू देखिए TT2140 व्यू देखिए इसको हम माप लिया जो कि वो व्यू ओके है। फिर भी देखिए जो कि वोल्टेज DC आउटपुट वोल्टेज 110 वोल्ट ड्रॉप है। दोस्तों देखिए वो जो ट्रांजिस्टर हम माप लिया जो कि ओके है। फिर हम टेस्ट करेंगे। देखिए जो कि देखिए आउटपुट वोल्टेज देखिए कंटिन्यू शो कर रहा है। देखिए जो कि नेगेटिव पॉजिटिव शो कर रहा है। देखिए शॉर्ट है, जो कि नेगेटिव पॉजिटिव देखिए शॉर्ट है। जो कि बूस्ट हॉरिजॉन्टल PF बूस्ट PF देखिए जो कि ओपन कर दिया। फिर आउटपुट सेक्शन में यह कॉइल को ओपन कर दिया, जो कि PF को ओपन कर दिया, जो कि 682 J1600 वोल्ट PF को जो ओपन कर दिया। फिर 681 के 2 kV PF को भी ओपन कर दिया, जो एकल को ओपन कर दिया। फिर भी देखिए कंटिन्यूटी आ रही है। देखिए दोस्तों देखिए कंटिन्यूटी आ रही है, जो कि शॉर्ट है। और कोई सब चेक करने के बाद मैं EST को चेंज करूँगी। EST चेंज करने के बाद फिर बताऊँगी क्या सॉल्यूशन सही है। EST देखिए इधर से EST को हम चेंज करेंगे, जो कि EST का नंबर है। देखिए दोस्तों मैं न्यू EST चेंज कर बताएंगे। देखिए EST का नंबर देखिए जो कि 6174V6002K इस EST। तो देखिए जो EST की जो कि पिन को ओपन करने के लिए आसान होगा, जो कि डिसोल्डरिंग पंप देखिए, जो कि डिसोल्डरिंग पंप माध्यम से जो कि सोल्डर को हम कैसे इजी तरीका से निकल पाएंगे। देखिए जो कि देखिए मैं लगा दिया। देखिए जो कि बीट में देखिए। फिर देखिए सोल्डर को आसान तरह देखिए इसी तरह हम निकलेंगे। देखिए तो आसान होगा, जो कि डिसोल्डरिंग पंप माध्यम से। ओल्ड EST को मैं ओपन कर दिया, जो कि शॉर्ट बता रहा था। फिर हम ओपन कर दिया।
देखिए न्यू एस टी हम देखिए पकाएंगे 6002 के डालने के बाद फिर बताएंगे क्या यूएसटी लगा दिया। देखिए फिर हम टेस्ट करेंगे जो कंटिन्यूटी क्या आ रही है, शॉर्ट बता रहा है कि नहीं। देखिए जो कि इसका देखिए आइस देखिए जो कि देखिए TTA देखिए जो आइस है TDA 9370 PSN2 बाई जो कि AT1399 ये मेन प्रोसेसर आइस है। देखिए आइस में देखिए जो EST है, फिर बताएंगे क्या सही है कि नहीं है। देखिए शॉर्ट हट रहा है नहीं है, मीटर में हम मापेंगे फिर बताएंगे। देखिए जो कि नेगेटिव और पॉजिटिव को कंटिन्यूटी शो कर रहा है। देखिए जो अभी कंटिन्यूटी हट गया, देखिए न्यू EST डालने का बाद देखिए कंटिन्यूटी हट गया। देखिए दोस्तों फिर हम देखो कनेक्शन करके जो पिक्चर ट्यूब में देखेंगे सही तरह वोल्टेज सब जो वोल्टेज निकल रहा है कि नहीं हम सब बताएंगे। देखिए मैं ऐसे इन कर के फिर बताऊंगी। ग्लो करने लगा देखिए जो कि रेड LED नहीं ग्लो कर रहा है, ट्रक था देखिए ग्लो करने लगा। फिर हम वोल्टेज मापेंगे। देखिए दोस्तों जो कि वोल्टेज देखिए क्या वोल्टेज देखिए 113 वोल्ट देखिए ओके आ गया, वोल्टेज ड्रॉप नहीं है। नो ये जो कि EST ड्रॉप था देखिए सॉल्व हो गया, जो कि EST फॉल्ट था, जो कि EST फॉल्ट हो गया था। देखिए ऑल वोल्टेज हम चेक करेंगे, फिर हम चेक करेंगे। देखिए जो कि बूस्ट वोल्टेज देखिए कितना है। देखिए बूस्ट वोल्टेज 199 वोल्ट ओके है। EST ऑन हो गया, फिर हम बताएंगे क्या सॉल्यूशन सही है कि नहीं। देखिए दोस्तों मैं जो कि ये कॉइल को कनेक्शन कर दिया, फिर बताएंगे क्या सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। देखिए दोस्तों हम पिक्चर ट्यूब के साथ जाएंगे। देखिए जो कि देखिए ऑन हो गया। देखिए दोस्तों मेरा फॉल्ट सॉल्व हो गया दोस्तों, जो कि EST फॉल्ट था दोस्तों, जो कि सॉल्व हो गया।